चल गया। ये देखिए, आज मैं चिकन भुना मसाला बनाने जा रही हूँ। लहसुन, ये अदरक, ये हरी मिर्च, चार प्याज, 2 नींबू, ये साबुत धनिया, साबुत जीरा, साबुत लाल मिर्च, इसका मैं पाउडर बनाने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सरसों का मैंने तेल डाल दी। ये तेल गरम हो रहा है, अच्छे से गरम हो जाएगा तब मैं इसमें प्याज डालूंगी। और ये मैंने मसाले लिए हैं, 3-4 तेजपात पत्ता, ये जावित्री, ये दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तो मैंने ले लिया। तेल गरम हो गया है और इसमें मैंने डाल दी प्याज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज डाल दी। इसी में मैंने ये जो साबुत मसाले लिए थे ये डाल दूंगी। बस लाल हो जाए। इसमें चिकन डाल दूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मैं चिकन डाल दी सारा। मैंने जो ली थी जीरा, धनिया, लाल मिर्च का पाउडर, ये सारा मिक्स करके बनाई थी, इसमें मैं डाल देती हूँ। ये हल्दी पाउडर मैंने डाल दी। ये नमक स्वादानुसार। ये दही ली है मैंने, ताजी दही। एक कप पूरा डालना है। ये मैंने इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाई थी, ये मैं डाल दी हूँ इसमें।
ये मैंने इसमें गरम मसाला का पाउडर ली हूँ। ये आधा चम्मच डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें हम। थोड़ा तीखा पसंद है हमें, तो मैं लाल मिर्ची का पाउडर थोड़ा सा डालूंगी, ज़्यादा नहीं। अब इसको हम ढक देते हैं। अब इसको भूनने देते हैं, पानी खुश्क होने तक ये भुनेगा। यह हमारा मसाला भून चुका है, अच्छे से लाल भी हो गया है। बहुत अच्छे से खुशबू भी आ रही है इसमें, अभी से ही भून गया है बहुत अच्छे से। और लगभग तीसरा हिस्सा हमारा ये भी पक चुका है भूनने में ही, इसलिए हम इसमें पानी थोड़ा ही ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे पानी को। ये अच्छे से भून चुका है। अब इसमें मैं थोड़ा पानी डाल देती हूँ, पकने के लिए। इसमें थोड़ा पानी डालूंगी, आधा गिलास के आसपास, ज़्यादा नहीं डालना है। क्योंकि चिकन भुना मसाला में ग्रेवी गाढ़ी होती है, जब भी अच्छा दिखता भी है और इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। अब इसको मैं पकने के लिए छोड़ देती हूँ 15-20 मिनट। ये देखिए ये पकने वाला है। अब ये इसे मैं डालती हूँ 4 हरी मिर्च साबुत। मैंने डाल दी इसमें 4 हरी मिर्च साबुत। थोड़ी देर और पकने देती हूँ। ये हमारा भुना मसाला बनके तैयार हो गया है। इसकी ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है अच्छे से और पक भी गया है ये। मैं इसमें धनिया डालती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है हमारा भुना मसाला। एकदम लाजवाब बन के तैयार है भुना मसाला हमारा।
ये देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार है। ये हमारा चिकन भुना मसाला, इसको रोटी के साथ खाइए, तंदूर के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, हर चीज़ के साथ ये अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है और बिल्कुल ऐसे लगता है कि रेस्टोरेंट में बना हुआ है। देखिए